मुझे ना थोड़े से पैसे। कुछ ना कहो, क्या मतलब? कुछ भी ना कहो, अरे मैंने आपको कहना और किसको कहना है? क्या कहना है, पर आप तो सुनते ही नहीं हो। क्या सुनना है, अरे मैंने मेकअप खरीदना है। मुझको पता है, देखो मैं चुड़ैल लग रही हूँ। सबको पता है।